धीरे धीरे साला इतना तेज से करा कि खुलेगा ये पर खोल के देख लो। पहले नमवा उसको पढ़ाया ही नहीं लौड़ा। Redmi Note 5 लौड़ा थोड़ा बोलती है इसमें। अच्छा हो तो एडिट हो जाएगा। कवर साथ दिया है, पहले तो नहीं देता था Redmi Note 4 सब में। अभी नया मॉडल है इसीलिए। अनबॉक्सिंग वीडियो बन रहा है। दिखाओ अच्छा से इसमें पलट के उधर से। साला पतला लग रहा है थोड़ा सा। जो स्क्रीन गार्ड लेना पड़ेगा। ऑन कर। ऑन नहीं हो रहा। और सब दिखा देते हैं। अब एगो पिन होगा, पिनवा होगा। आप क्या कर रहे थे? इसको खोलेगा तो इसको चल खत्म हो गया। बंद कर। और चलो सेटअप किया है। हाँ ईयरफोन तो चूज योर रीजन। मैं इंडिया इंडिया कनेक्ट। अरे स्किप करना है। स्किप करें, हॉस्टल 10 कर देते हैं ना। प्रॉक्सी सेटिंग याद है सब। छोड़। सब इधर हो। चेकिंग सिम कार्ड तो ये नहीं। छोड़, बंद कर दे।